بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. إنا قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم ومن جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن زهيرا للكافرين.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. سورة قصص اور اسی کی آخری آیتیں ہیں, اسی سورے کی 70 نمبر کی آیتوں تک ترجمہ اور تفسیر آپ کی خدمت میں پیش ہوا تھا اور آج 71 نمبر سے ارشاد ہو رہا ہے کہ آپ کہیے کہ تمہارا کیا خیال ہے, اگر خدا تمہارے لیے رات کو قیامت تک کے لیے ابدی بنا دے تو کیا اس کے علاوہ کوئی اور معبود ہے جو تمہارے لیے روشنی کو لے آ سکے, تو کیا تم بات سنتے ہی نہیں ہو؟ اگر اللہ یہ جو رات آنے والی ہے اسے قیامت تک کے لیے رات ہی رکھے اور صبح ہو ہی نہ ہمارے سونے کے لیے قیامت تک کے لیے, تو کیا ہے کوئی اور کی جو دن لا سکے؟ اللہ کے علاوہ ہے کوئی کہ جو دن لا سکے؟ تو اتنی بات ان کافروں کو کیوں سمجھ میں نہیں آتی؟ اتنی بات ان اللہ کو نہ ماننے والوں کو کیوں سمجھ میں نہیں آتی ہے؟ اور کہیے کہ اگر وہ دن کو قیامت تک کے لیے دائمی بنا دے, دن نکلا تو اب یہ قیامت تک دن ہی رہے گا اور رات آئے گی نہیں, جو تمہارے لیے روشنی کو لے آ سکے, تو کیا تم بات سنتے ہی نہیں ہو؟ ہاں, اور اگر کہیے کہ وہ دن کو قیامت تک کے لیے دائمی بنا دے تو اس کے علاوہ کون معبود جو تمہارے لیے وہ رات لے آئے گا جس میں سکون حاصل کر سکو, کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ اور اسے ہر انسان قبول کرتا ہے کہ نہ تو رات کے اوپر اس کا اختیار ہے نہ دن کے اوپر اس کا اختیار ہے. تو جب تم کوئی بھی طاقت کوئی قوت کسی کو ایسا پیش نہیں کر سکتے کہ جو دن کو رات بنا دے یا رات کو دن بنا دے, تو پھر اسے قبول کرو جس نے دن کو دن بنایا ہے, جس نے رات کو رات بنائی ہے. یہ اس کی رحمت کا ایک حصہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے رات اور دن دونوں بنائے تاکہ آرام بھی کر سکو اور رزق بھی تلاش کر سکو اور شاید اس کا شکریہ بھی ادا کر سکو. اللہ نے رات اور دن کس لیے بنائے ہیں؟ تاکہ آرام بھی کر سکو, رزق بھی حاصل کر سکو اور شاید اس کا شکریہ بھی ادا کر سکو. یہ یہاں پر شاید کیوں لگایا ہے؟ اللہ نے دن اور رات کو بنایا, دن کو بنایا تاکہ تم رزق حاصل کرو, رات کو بنایا تو اس میں تاکہ سکون حاصل کرو, اس میں شاید نہیں لگایا. لیکن جب بندوں کے شکر کی بات آئی تو کہا کہ شاید تم اس میں شکر بھی ادا کر سکو. وہ شاید اسی لیے ہے کہ شکر خود ایک توفیق ہے جو ہر وقت نہیں ملتی ہے اور ہر انسان کو نہیں ملتی ہے. شاید تم کو اس دن اور رات میں تم کو توفیق مل جائے اس کے شکر ادا کرنے کی, تو تم شکر ادا کر لو. اور ہر انسان شکر نہیں ادا کرتا ہے, نہ جانے کتنے زمین کے اوپر ٹہل رہے ہیں, اس کی کھا رہے ہیں, اسی کا دیا ہوا پہن رہے ہیں, اسی کے دیے ہوئے میں رہ رہے ہیں, لیکن وہ جانتے ہی نہیں کہ اس کا کوئی معبود, ان کا کوئی معبود ہے اور ان کا کوئی رب اور ان کا کوئی پالنہار ہے. اور قیامت کے دن خدا
इन्हें आवाज देगा कि मेरे वो शरीक कहां हैं जिनकी शिरकत का तुम्हें ख्याल था, जिनको तुम शरीक बनाया करते थे हमारे साथ, वो कहां है तुम्हारे आज शरीक, ला उनको आज, अगर उनके को अंदर कुछ ताकत है, कुव्वत है, बोल सकते हैं, सिफारिश कर सकते हैं, लाओ। और हम हर कौम में से एक गवाह को निकाल कर लाएंगे और मुनकरीन से कहेंगे कि तुम भी अपनी दलील ले आओ। जो अल्लाह का इनकार करने वाले हैं, अल्लाह को न मानने वाले हैं, उनसे भी कहेंगे कि लाओ तुम भी लाओ। तब उन्हें मालूम होगा कि हक अल्लाह ही के लिए है। और फिर वो जो इफ्तरा परदाजियां किया करते थे, उल्टी सीधी बातें किया करते थे, तोहमतें और इल्जामात लगाया करते थे, वो सब के सब खत्म हो जाएंगे। कयामत के दिन कोई इफ्तरा, कोई तोहमत, कोई इल्जाम, कोई झूठ, कोई बोहतान, कोई किसी का शिर्क, कोई किसी का कुफ्र, कुछ काम ना आ सकेगा। और हर कौम में से गवाह को निकाल कर लाएंगे। अगरचे अल्लाह को गवाह की जरूरत नहीं है, लेकिन ये गवाह किसके लिए होगा? गवाह अल्लाह के लिए नहीं होगा, खुद बंदों ही के लिए होगा कि कयामत के दिन भी ये अपनी हैकड़ी से बाज नहीं आएगा और उस दिन भी अकड़ जाएगा और कहेगा कि नहीं, हमने तो ऐसा कहा ही नहीं था और ऐसा किया ही नहीं था। तब अल्लाह गवाह पेश करेगा, आओ इसको बताओ। बेशक कारून मूसा की कौम में से था। कमाल यही है कि कारून जो था ये खुद बनी इसराइल में से था, जनाब मूसा की कौम में से था। कितने एहसानात थे जनाब मूसा के, कितनी जहमतें उठाई इस कौम की नजात के लिए जनाब मूसा ने। और उन्हीं उसी कौम में कारून पैदा हो गया, जिस कौम के ऊपर इतने एहसानात थे, जिसको नजात दिलाई, जिसको बचा के ले गए जनाब मूसा, और उसी में से एक कारून पैदा हो गया। और बेशक कारून मूसा की कौम में से था, मगर उसने कौम के ऊपर जुल्म किया। जब कुछ आ जाता है, चाहे दौलत हो या सरवत हो या ओहदा और मनसब हो या हुकूमत हो या ताकत हो, इसका लाजमा और नतीजा क्या होता है? बहुत कम ऐसा होता है कि इन चीजों के जरिए से उसके जुल्म से कोई दूसरा बच जाए, बहुत कम होता है ऐसा। वरना कहीं ना कहीं से ये चीजें अपना असर दिखा देती हैं। बेशक कारून मूसा की कौम में से था, मगर उसने कौम पर जुल्म किया और हमने भी उसे इतने खजाने दे दिए थे कि एक ताकतवर जमात से भी उसकी कुंजियां नहीं उठ सकती थी। अगर दो चार लोग मिलके उसके खजानों की कुंजी उठाना चाहते तो नहीं उठा सकते थे, इतने हमने उसको खजाने दिए थे और इतना माल ज़र और दौलत दी थी उसको हमने। फिर जब उससे कौम ने कहा कि इतना ना इतराओ, इतराने का तो समझते हैं ना, इतना ना इतराओ, इतना गुरूर ना करो, इतना घमंड ना करो, जब कौम ने उससे कहा कि अब इतना ना इतराओ कि खुदा इतराने वालों को, घमंड करने वालों को दोस्त नहीं रखता है। ये अब थोड़ी सी तफसीर यहां के ऊपर इस सिलसिले की बयान कर दूं कि यहां के ऊपर, यहां पर इस आयत की तफसीर में है कि ये अलामत है कि कारून भी मूसा की पूरी कौम की तरह शुरू में राह रास्त पे था। ये जो कहा जा रहा है कि कारून मूसा की कौम से था, तो ये खुद इशारा है इस बात का कि ये शुरू में जब जनाब मूसा लेके निकले और सबको बचाया तो ये जनाब मूसा के साथ था और राह रास्त पर था। इसके बाद खुदा ने नफ्स का इम्तिहान लेने के लिए
कि ये आए तो हैं बेटा साथ में, लेकिन वाकई इनके अंदर अड़कता है कि नहीं है, इनके अंदर इस्तेकामत है कि नहीं, इनके अंदर ये मोहकम है कि नहीं ईमान के ऊपर, ये हम सब के लिए लम्हे फिक्रिया है और हम सब के लिए सोचने की जा और गौर करने का मकाम है कि अल्लाह कितने तरीकों से और कैसे कैसे आजमाता है मोमिन को। आजमाइश काफिरों की नहीं होती है, इम्तिहान आम लोगों और आम मुसलमानों का नहीं होता है, इम्तिहान सिर्फ मोमिनीन का कि ये जो दावा ईमान कर रहा है, देखें ये अपने दावा ईमान में कितना मोहकम है और कितना मजबूत है। तो उसके बाद खुदा ने उसके नफ्स का इम्तिहान लेने के लिए उसे दौलत दे दी कि देखें अब ये क्या करता है, तो उसमें एहसास बरतरी पैदा हो गया कि मैं कुछ हूं। और जब यह एहसास बरतरी पैदा हो गया और कौम के हक में ज्यादतियां करने लगा, कभी इसको गाली दे दी, कभी उसको तमाचा मार दिया, कभी उसको लात मार दी, कभी कुछ सुन कर रहा है, कभी इसका जमीन हड़प ली, कभी उसका कुछ जाके सामान लूट लिया वगैरह, कोई कुछ कह नहीं पाता था इसलिए कि ताकतवर था। जैसा कि हर दौर के साहेबान दौलत और सर्वत का यही अंजाम होता है कि दौलत पाने के बाद गरीबों के हक पर कब्जा कर लेने को दौलत का करिश्मा और अपना बुनियादी हक समझा जाता है कि अब अगर दौलत हमारे पास है तो हम जो करें सब ठीक, जिसका भी हक मारे सब ठीक, जिसको जो कहे सब ठीक, और अपना बुनियादी हक समझने लगते हैं। और इस तरह समाज एक अजीब और गरीब ऊंच और नीच का शिकार हो जाता है, ये ऊंचे लोग हैं ये बेचारे नीचे लोग हैं, ये ताकत वाले हैं ये बेचारे कमजोर लोग हैं, समाज में दो तबके बन जाते हैं, एक वही दौलतमंदों वाला तबका और एक गरीबों वाला तबका। उस गरीब दौलतमंदों वाले तबके का, अरे साहब ये सब बड़े ताकत वाले हैं, सब बड़े वो सब हैं, और बेचारे उन गरीबों का, अरे ये सब बड़े कमजोर लोग हैं। हालांकि कौन सी बात हो गई, भाई अल्लाह ने इनको भी हाथ पैर दिए, उनको भी हाथ पैर दिए, उनके पास भी वही कुव्वत और ताकत और वही जिस्म है, इनके पास भी वही, लेकिन एक समाज में क्या, ये बेचारे कमजोर लोग हैं, वो बड़े ताकतवर हैं। मजीद लुत्फ की बात यह है कि कारून इसे अपने किरदार की असमत की दलील समझता था। बहुत ही सोचने की जगह है ये, हमारे लिए इबरत और नसीहत है। आज अगर हमारे पास दौलत हो भी जाती है तो हम समझते हैं कि ये दौलत जो है ये हमारी अजमत की दलील है, और अगर अल्लाह हमारे ऊपर मेहरबान न होता तो ये दौलत क्यों देता। अगर इमाम जमाना हमसे राजी और खुश न होते तो इतनी बरकत कहां से होती हमारी दौलत में कि देखो मार बिल्कुल बहे चले जा रहे दरिया सब। तो मजीद लुत्फ की बात यह है कि कारून इसे अपने किरदार की अजमत की दलील समझता था कि मुझमें कोई खास बात न होती तो मुझे इस कदर दौलत न दी जाती, हमें कुछ है तभी तो अल्लाह ने हमको इतना नवाजा है और इतनी दौलत दी है। वो इम्तिहान के तसव्वुर में, वो इम्तिहान के तसव्वुर से भी नाशना था, वो जानता ही नहीं था कि आजमाइश क्या होती है, इम्तिहान क्या होता है, उसको पता ही नहीं था कि ये दौलत तुमको नहीं मिली है, ये दौलत तुम्हारी आजमाइश और इम्तिहान का जरिया है, इससे अल्लाह तुम्हारा इम्तिहान ले रहा है, तुम्हारी आजमाइश कर रहा है कि तुमने जो मूसा के साथ सफर किया और उनका साथ देने का वादा किया था और कहा था कि मूसा हम तुम्हारे ऊपर ईमान लाए तो जरा देखे तो कि तुम्हारा ईमान कितने पानी में हो तुम और तुम्हारा ईमान कहां है। जनाब मूसा के अलावा खुद कौम ने भी उसे समझाया
कि ये सब तुम क्या कर रहे हो, आखिर इतना क्यों इतरा रहे हो, इतना क्यों घमंड कर रहे हो। कौम ने भी समझाया उसको, जनाब मूसा तो समझा ही रहे थे, जनाब कौम ने भी समझाया, इतना गुरूर काहे के लिए, घमंड काहे के लिए आ गया अगर दौलत तुम्हारे पास आ गई। मगर वो रास्ते पर ना आया और बिल आखिर अपनी सरमाया दाराना जहनियत का इजहार कर दिया, जो मालदारों की जहनियत होती है, जो उनकी मेंटिलिटी होती है, उस जहनियत का, उस मेंटिलिटी का उसने इजहार कर दिया। आयतों के मुताबिक कौम ने कारून से 5 तरह के मुतालबे किए थे। कौम ने कारून से खुद 5 तरीके के मुतालबे किए थे जो सही और शरीफ जिंदगी के बुनियादी उसूलों में शामिल हैं। अगर एक सही और बुनियादी जिंदगी इंसान जीना चाहता है तो ये 5 उसूल जरूरी हैं। ये 5 मुतालबे जो कौम ने कारून से किए थे वो क्या थे? नंबर 1, गुरूर और घमंड से काम ना ले। ये बुनियादी चीज है कोई भी चीज हो। हमारे पास दौलत है, इल्म है, कुव्वत है, ताकत है, सरमाया है, इज्जत है, तो इसमें गुरूर कहेगा। अगर इज्जत दी है, ताकत दी है, दौलत दी है, मतलब अल्लाह का शुक्र अदा करो और जहां इसका इस्तेमाल होना चाहिए वहां इस्तेमाल करो इसको। इस पर घमंड ना करो, इस पर गुरूर ना करो इस पर। तो कौम ने पहली चीज क्या कही कि देखो गुरूर और घमंड ना करो। दूसरे, माल दुनिया से आखिरत कमाने की फिक्र करो। माल दुनिया से दुनिया ना कमाओ। हमारा क्या है उसूल होता है, 10 के 20 होना चाहिए, 20 के 40 हो, 40 के 80। सुबह हुई, आज 80 के 160 कैसे बनाए। कौम उससे कह रही थी कि 160 की फिक्र ना करो, उस दुनिया की फिक्र करो कि जिसमें तुमको हमेशा रहना। अल्लाह ने अगर ये रोजी दी है, दौलत दी है, तो इस दौलत के को इस्तेमाल करके इसको जरिया बना के आखिरत बचाओ अपनी। माल दुनिया से आखिरत कमाने की फिक्र करो। तीसरे, जो कौम ने कारून से कहा था कि खुदा ने एहसान किया है तो इंसान को भी चाहिए कि एहसान करे। हल जजाउल एहसान इल्लल एहसान। एहसान का बदला सिवाय एहसान के कुछ नहीं, नेकी का बदला नेकी है। अगर अल्लाह ने तुम्हारे साथ नेकी की है तो तुम भी नेकी करो। और चौथी जो चीज और चौथा जो मुतालिबा था उम्मत का, जमीन में फसाद की कोशिश ना करना। ये फसाद काहे के लिए? तुम अगर अल्लाह ने तुमको दौलत दी तो काहे नहीं जमीन पर पैर रख रहे हो और तुम हर एक को लात मारे जा रहे हो और हाथ उठाए जा रहे हो और उसका हक जो है गस्ब किए ले रहे हो। जमीन में फसाद की कोशिश ना करना। पांचवा और आखिरी मुतालिबा जो कौम का था कारून से कि दुनिया में अपना हिस्सा नहीं भूलना चाहिए और बकदरे हिस्सा ही दुनिया को हासिल करना चाहिए। दुनिया में जो हमारा हिस्सा है, अल्लाह ने जो हमारा हिस्सा रखा है, उसको यकीनन इंसान को हासिल करने के लिए कोशिश करना चाहिए और उस हिस्से को भूलना भी नहीं चाहिए। यह किस तरीके से? हलाल तरीके से, जायज तरीके से। कैसे मालूम हो कि दुनिया में हमारा कितना हिस्सा है? आप हलाल तरीके से, जायज तरीके से कोशिश करो, जो मिल जाए यही तुम्हारा हिस्सा है। यह तुम्हारा हिस्सा है दुनिया में, जितना मिल जाए उस पर सब्र करो, शुक्र बजा लाओ और आखिरत की फिक्र करो। ये 5 मुतालबे कौम ने किससे किए थे? कारून से। काश दौरे हाजिर के छोटे छोटे कारून भी, ये तफसीर का जुमला है मैं पढ़ रहा हूं, काश दौरे हाजिर के छोटे छोटे कारून भी बैंक बैलेंस के गुरूर से अलग होकर इस 5 नुकाती प्रोग्राम पर अमल करते और समाज को कारूनियत से निकालकर हक और सच्चाई के रास्ते पर लगाते। बड़ी अच्छी बात है, बड़ा अच्छा दर्स है। तो अब इसके बाद, और जो कुछ खुदा ने दिया है, ये अब कुरान की आयतें तफसीर पूरी हो गई, अब यहां से फिर आयतें शुरू होती हैं। और जो कुछ खुदा ने दिया है, ये जो मुतालिबा था कौम का कारून से, वही तर्जुमे में आ रहा है।
और जो कुछ खुदा ने दिया है उससे आखिरत के घर का इंतजाम करो और दुनिया में अपना हिस्सा भी मत भूल जाओ और नेकी करो जिस तरह की खुदा ने तुम्हारे साथ नेक बर्ताव किया है। और जमीन में फसाद की कोशिश न करो कि अल्लाह फसाद करने वालों को दोस्त नहीं रखता। कारून ने कहा कि मुझे यह सब कुछ मेरे इल्म की बुनियाद पर दिया गया है, तो क्या उसे यह नहीं मालूम है कि अल्लाह ने उससे पहले बहुत सी नस्लों को हलाक कर दिया है जो इससे ज्यादा ताकतवर और माल के एतबार से दौलतमंद थी, और ऐसे मुजरिमों से तो उनके गुनाहों के बारे में सवाल भी नहीं किया जाएगा। बहुत ही वक्न हिला देने वाली आयत है, झिझोड़ने वाली आयत है कि कारून ने आज हमारे यहां समाज में भी किसी को खुम्स हम अपनी मेहनत से निकाला कमाया है तो काय के लिए दूसरे को वहां किसी कहने के ऊपर हम क्यों निकाल दें? जकात खैरात हम अपना पैसा दूसरे बगैर के लिए खर्चा करें, जिसको खर्चा करना करे, हम नहीं करेंगे। अब ये तो हमने अपनी मेहनत से कमाया है, मेहनत से कमाया है ये तुमको हाथ पैर ये दिमाग ये किसने दिया तुमको? अगर ये दिमाग ना मिला होता, ये हाथ ना दिए होते, ये पैर ना दिए होते, ये कुव्वत ताकत ना दिए होती, ये जो तुम बात करते हो डील करते हो, अगर ये गुफ्तगू के अंदर तुम्हारे अंदर वो चीज ना रखी होती अल्लाह ने, तो क्या तुम हो पाता तुम्हारा सौदा? फिर कारून ने अपनी कौम के सामने जेब जीनत के साथ बरामद हुआ बहुत सज धज के। तो जिन लोगों के दिल में जिंदगानी है दुनिया की ख्वाहिश थी, तो उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि काश हमारे पास भी ये साजो सामान होता। दुनिया वाले दुनिया वालों को देख के कहते काश हमारे पास भी ऐसा होता, लेकिन जो अल्लाह वाले हैं वो उस तरफ देखते भी नहीं है, उस तरफ रुख भी नहीं करते हैं। वो तो समझते हैं कि देखो कैसा फंसा हुआ है, ये सोच रहा है कि शायद हमारे लिए आसानी का जरिया है। ये आसानी का जरिया नहीं है, इम्तिहान और आजमाइश है इसकी। ये जो साजो सामान होता जो कारून को दिया, ये तो बड़े अजीम हिस्से का मालिक है। और जिन्हें इल्म दिया गया था उन्होंने कहा कि अफसोस तुम्हारे हाल पर। मैंने कहा ना कि ये तो वो है जो दुनियादार है, दुनियादार को देख के कहते हैं ओह यार क्या गाड़ी है क्या बंगला है, लेकिन जो अल्लाह वाले होते हैं तो इन दुनियादारों को देख कहते हैं अफसोस इसके हाल के ऊपर, अफसोस तुम्हारे हाल पर। अल्लाह का सवाब साहेबान ईमान और अमल सालेह के लिए है, उससे कहीं ज्यादा बेहतर है, और वो सवाब सब्र करने वालों के अलावा किसी को नहीं दिया जाता जो अल्लाह की राह में सब्र करता है। सब्र, अब यहां पर क्योंकि वक्त तकरीबन पूरा हो चुका है और इस वजह से हम ज्यादा तशरीह नहीं करेंगे, ये सिर्फ दो आयतें रहेगी, तर्जुमा कर दे ताकि ये सूरा जो पूरा हो गया है तो पूरा हो जाए। और जिन लोगों ने कल इसकी जगह तमन्ना की थी कि वो कि हम भी ऐसे ही होते और ऐसी दौलत मिलती, तो कहने लगे कि माजल्ला ये तो खुदा जिस बंदे के लिए चाहता है उसके रिस्क में वसत पैदा कर देता है, और जिसके यहां चाहता है तंगी पैदा कर देता है। अगर उसने हम पर एहसान न कर दिया होता तो हमें भी धंसा दिया होता। माज अल्लाह काफिरों के लिए वाकियन फलाह नहीं है। और यह दारे आखिरत वो है जिसे हम उन लोगों के लिए करार देते हैं जो जमीन में बुलंदी और फसाद के तलबगार नहीं होते, और आकिबत यानी आखिरत तो सिर्फ साहिबान तकवा के लिए है। जिन लोगों ने उसका अंजाम देखा कारून का, तो जो कारून वाली तमन्ना कर रहे थे कि हमारे पास यही होता, उन्होंने कहा अच्छा हुआ कि हमारे पास नहीं था। जब कारून धंसने लगा जमीन में तो उनका अच्छा हुआ हमारे पास नहीं था, और वरना अगर हमारे पास होता और हम भी ऐसे ही हो गए होते तो फिर आज हमारा भी यही अंजाम होता। ये दार आखिरत है वो, ये दार आखिरत वो है जिसे हम उन लोगों के लिए करार देते हैं जो जमीन में बुलंदी और फसाद के तलबगार नहीं होते,
और आखिरत तो सिर्फ साहिबान तकवा के लिए है। जो कोई नेकी करेगा उससे बेहतर अज्र मिलेगा, और जो कोई बुराई करेगा तो बुराई करने वालों को उतनी ही सजा दी जाएगी जैसे वो आमाल करते रहे हैं। ये भी अल्लाह का करम नहीं तो क्या है कि अगर अच्छाई करोगे तो उससे डबल और डबल का डबल उससे बेहतर तुमको देगा, और अगर बुराई किया तो जितनी बुराई है वो उसकी उतना तुमको सजा दे देंगे। इसके बाद दो तीन आयतें हैं लेकिन वक्त पूरा हो चुका है, इस वजह से इंशाअल्लाह आने वाले दर्स में उसकी तशरीह और तर्जुमा आपकी खिदमत पेश किया जाएगा। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना जअलना मा अलल अर्ज़ि ज़ीनतन लहा लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। परवरदिगार इरशाद फरमाता है कि हमने इंसानों को इस कायनात में जिसे जीनतों का महल बनाया, पैदा किया, किस लिए पैदा किया, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि इंसान अहसन अमल करे, बेहतरीन अमल करे, खालिस अमल करे, अल्लाह के लिए करे, यानी उसमें कोई रियाकारी दिखावा कुछ न हो। अमल कोई भी कलील नहीं है, कम नहीं है, जो अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए। और हम जिसे बहुत ज़्यादा तसव्वुर करते हैं वो अमल ज़्यादा नहीं है अगर उसकी बारगाह में शरफ़ कबूलियत न हो। आप देखें कि कहीं कहीं अमल बहुत कलील है लेकिन निगाह इलाही में, निगाह मासूम में बहुत ज़्यादा अजमत का हामिल। बीबी शतीता ने एक दीनार, एक रुमाल का पाचा भेजा था। उस जमाने में भी लाखों रुपए भेजने वाले खुम्स के मौजूद थे, और जो वकील था वो लेके गया था, लेकिन इसकी कोई इसके निगाह में हैसियत नहीं थी। इमाम ने कहा इसको ऐसा कर देना, ऐसा कर देना, ऐसा कर देना। फिर मुतालबा किया जो मेरी चाहने वाली ने दी थी। अब चूंकि इतना कम था कि इनकी निगाह में भी कोई हैसियत नहीं थी, लेकिन मासूम की नजर में उसकी हैसियत थी, इसलिए कि अमल खालिस था, खालिस था। और फिर आप देखें क्या शरफ मिला, क्या जो भी जाया जाता है जहां सबकी, वहां बीबी शतीता की भी ज़ियारत करता है। क्यों? इमाम की इनायत थी, इमाम की नजर थी। तो कहने का मकसद यह है कि अमल हमें खालिस बनाना है, बिल्कुल, कि कहीं से अमल में इजहार गुरूर ना हो, दिखावा ना हो, और जो भी हो, चाहे हम अहले बैत के लिए कर रहे हों, चाहे अल्लाह के लिए कर रहे हों, वो खालिस होना चाहिए। बयान आपके खदमत में कर रहा था रातों की इबादत, और उसमें तीन टुकड़े आपके खिदमत में बयान किए थे और कुछ बातें नमाज के सिलसिले में अर्ज की थी। वहीं से ताकि बात मुत्तसिल हो जाए कि हमें इबादत तो करना है लेकिन खालिस करना। हर चीज में मिलावट है, खाने की चीजों में, पीने की चीजों में, ऐसे ही इबादत है। तो आप देखें जब मौलाए कायनात से किसी ने रातों के जाग कर इबादत करने के सिलसिले में पूछा था तो आपने फरमाया था, सुनो खुशखबरी सुनाता हूं। वो तीनों रवायतें जो आपकी खिदमत में, जल्दी जल्दी उसे बगैर किसी तशरीह के, कि जो शख्स रात का दसवां हिस्सा, आजकल रात 12 घंटे की हो रही, तकरीबन 1 घंटा 10 मिनट पढ़ता है पूरे खुलूस और अल्लाह से सवाब हासिल करने की ख्वाहिश में, तो अल्लाह ताला अपने मलाइका से कहता है कि मेरे इस बंदे के नामे आमाल में आज की शब जितने दाने जमीन से निकले हैं, जितने पत्ते पेड़ों पे नए निकले हैं, जितनी कोपलें निकली हैं, इन सब की तादाद के बराबर नेकियां लिख दो। अगर हम 1 घंटा 10 मिनट शब में
इबादत करते हैं, कोई मुस्तहबी नमाज, नमाज जाफर तैयार बहुत सारी हैं, नमाज शब है, वो किसी दिन नमाज शब के सिलसिले में अलग से अर्ज करेंगे इंशाल्लाह। इसी तरह अगर कोई नवा हिस्सा जो तकरीबन 1 घंटा 22-23 मिनट होता है आज की रात के एतबार से अगर करता है तो अल्लाह ताला इसकी 10 दुआएं कबूल करेगा। कौन नहीं चाहता कि हमारी दुआ अल्लाह कबूल कर ले? कभी अल्लाह दुनिया में कबूल कर लेता है, कभी आखिरत के लिए रख देता है। आपके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं, जो वो मांगते हैं कि आप सब दे देते हैं? वो मांग रहा है टॉफी, आप रख रहे हैं बैंक में, ये कौन सा इंसाफ? वो मांग रहा है साइकिल, आप जो है उसे मालूम हुआ म्यूचुअल फंड में डाल रहे हैं, LIC में डाल रहे हैं। का जो मैं जानता हूं वो ये नहीं जानता। तो जब हमारे और बच्चे के दरमियान इतना फर्क है तो हमारे और खुदा के दरमियान, वो भी तो जानता है सब भावनगर में दे देंगे तो ये सब भावनगर में छोड़ के चला आएगा, कुछ हम आखिरत के लिए रख दें ताकि मैदान महशर में ये इधर उधर भटकता हुआ ना दिखे। फिर आप देखें अगर कोई इंसान 8वां हिस्सा यहां तक बयान किया था, तकरीबन 1.5 घंटे नमाज में बसर करता है, तिलावत कुरान दुआ में बसर करता है, तो एक शहीद, वो भी ऐसा शहीद जो साबिर हो, सादिकुन नियत हो, जिसकी नियत खालिस हो, ऐसा सवाब अता करेगा। और ये बंदा अपने कुटुंब वालों की, खानदान वालों की मैदान महशर में शफात कर सकेगा। यहां से बात नहीं, जो इंसान शब का सातवां हिस्सा तकरीबन 1 घंटा 35-40 मिनट के आसपास होते हैं, 40 मिनट के आसपास बसर करे, वो यौमे महशर अपनी कब्र से इस तरह उठेगा, जब कयामत का दिन आएगा तो कब्र से ऐसा निकलेगा कि इसका चेहरा 14वीं चांद की तरह चमक रहा होगा। और सिरात पर जो बाल से ज्यादा बारीक, तलवार की ढाल से ज्यादा तेज, इस पे बहुत इत्मीनान, अमन व अमान के साथ गुजर जाएगा। जिस पे कदम रखते हुए इंसान सोच नहीं सकता तलवार की ढाल से ज्यादा तेज, बाल से ज्यादा बारीक, आग से ज्यादा गर्म, इस पे बहुत इत्मीनान के साथ, कौन? जो तकरीबन 1 घंटा 40 मिनट के आसपास, वही अमल खालिस होना चाहिए। जहन में क्या रहना चाहिए? अमल खालिस होना चाहिए। कुछ इबादतें अल्लाह ने घर पे करने का हुक्म दिया, उसमें खास तौर से ये जो मुस्तहबी चीजें हैं उन पे जोर दिया। इसी तरह अगर कोई शख्स रात का 6ठा हिस्सा तकरीबन 2 घंटे नमाज में बसर करे, इबादत इलाही में बसर करे, तो हजरत इब्राहिम उसकी कब्र में उसकी मुलाकात को आएंगे, खलील खुदा खुद आएंगे। सोचे, जहां कोई सहारा नहीं है वहां कौन बन जाएगा? खलील खुदा उसके मुनीस और हमदम बन जाएंगे। अगर कोई इंसान, जो शख्स 1/4 तकरीबन 3 घंटे नमाज में बसर करे, इबादत इलाही में बसर करे, उसका शुमार सबसे पहले कामयाबी और नजात पाने वालों में होगा, सरे फहरिस्त फर्स्ट लाइन में जिनका वारा होगा वो कौन होंगे? जिसने 1/4 रात इबादत इलाही में गुजर की है, यहां तक कि वो सिरात से, पुले सिरात से तेज आंधी के मानिंद गुजर जाएगा, पता ही नहीं चलेगा। जैसे आप कैसे बोर्ड पे बटन दबाते हैं, कितनी फास्ट इलेक्ट्रिक पहुंचती है, बल्ब जल जाता, ऐसे पुले सिरात पे कम रखा हो मालूम हुआ कि जन्नत पहुंच गया। इतना लंबा सफर तेज आंधी की तरीके से यह गुजर जाएगा और बगैर हिसाब और किताब के दाखिले जन्नत हो जाएगा। फिर वही बात, अमल खालिस होना चाहिए, अल्लाह के लिए होना चाहिए। बीवी तारीफ कर दे, खालिस यही है। खालिस का मतलब यह है कि उसमें अल्लाह के सिवा किसी दूसरे की खुशनुदी ना हो। कि मसलन अभी हम घर के अंदर खड़े हुए, मस्जिद में खड़े हो गए, तो अब इतनी हमने इबादत की कि दाहिने बाएं वाले कहें, दोस्तों भाई तुमने बहुत अच्छा काम कर रहे हो,
तो अब इधर से जो है हमको तकवियत मिलने लगी, कुवत। घर के अंदर खड़े हैं, बीवी कह रही, बच्चे, अरे आजकल तो आप एकदम से नहीं, इतनी तन्हाई में करें, इतना छिपा के करें, इजहार न करें, और कोशिश इस बात की हो कि बस ये जो अमल कर रहा हूं वो अल्लाह की रजा के लिए कर रहा हूं। तो ये इंसान पुल सिरात से तेज आंधी की तरह गुजर जाएगा और बगैर हिसाब और किताब के कुछ नहीं, जन्नत में दाखिल हो जाएगा। फिर आप देखें, जो शख्स एक तिहाई, वन थर्ड, तकरीबन चार घंटे रात नमाज में इबादत इलाही में बसर करे, तो अल्लाह ताला उसको वो मंजिल अता करेगा कि कोई मलक ऐसा नहीं होगा, जिब्राइल, कोई भी, कोई मलक ऐसा नहीं होगा जो इस पे रश्क ना करे। कभी कभी होता है हम किसी अच्छे इंसान को देखते हैं, इल्मी एतबार से, मानवीय किसी एतबार से, तो होता है यार काश हम भी इस मंजिल पे होते। रश्क करेगा सारे मलाइका कि ये कैसा आदमी, और इससे कहा जाएगा कि जन्नत के आठ दरवाजे, जिस दरवाजे से चाहो दाखिल हो जाओ, गोया कि सब आपकी है, कहीं कोई पाबंदी नहीं, जिधर से चाहो दाखिल हो जाओ। और आखिरी, जो शख्स रात का आधा हिस्सा नमाज में बसर करेगा तो उसके उसको इतना अजर मिलेगा कि अगर उसको जमीन के 70 गुना वजन के बराबर, जमीन के 70 गुना वजन के बराबर सोना दे दिया जाए, और वो उसके इस अजर के बराबर ना, और ये सब राय खुदा में खैरात कर दे, तो इस अजर के बराबर नहीं हो, जमीन के 70 गुना बराबर अल्लाह के नजदीक वो शख्स उस शख्स से अफजल होगा जो औलादे इस्माईल में से 70 गुलाम आजाद करे। गुलाम आजाद करना अलग है, लेकिन जहां गुलाम आजाद करने की बात आती वहां नस्ल इस्माईल और इब्राहिम का जिक्र जरूर होता कि इसमें से जो अगर आजाद किया होगा तो उसकी एक हैसियत अलग है। गुलाम आजाद करना अलग है एक अमल, लेकिन नस्ल इस्माईल में से इसका अजर व सवाब फिर कोई मुकाबला ही नहीं कि इसके बराबर होगा, अगर इंसान इबादत को खुलूस नीयत के साथ करे, अल्लाह की रजा के लिए करे, तो परवरदिगार ये अजर अता करेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि व सल्लमू तस्लीमा। परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, हमारी इबादतों को कबूल फरमा, हमारे अंदर खुलूस पैदा फरमा, तमाम दुनियावी और आसमानी बलाओं से महफूज फरमा, इमाम के जहूर में ताजील फरमा, हम सबको उनके ऐवान व अंसार में शुमार फरमा। व तकब्बल मिन्ना इन्नक। जी, वक्त तकरीबन वैसे तो पूरा हो चुका है, लेकिन हसब दस्तूर सिलसिले दर्स के लिहाज से आखिर में एक दो मसले होते हैं, या सवाल जवाब की सूरत में, या फिर खुद ही बयान कर देता हूँ। तो बहरहाल अगर कोई आप लोगों के जहन में कोई ऐसा सवाल है तो बिस्मिल्लाह फरमाइए, जो आज मसला भी हो जाए, सवाल का जवाब भी हो जाए। जी जी, काहे का, हाँ गर्म पानी से वजू करने में कोई हर्ज नहीं है, बस धूप, डायरेक्ट धूप से गर्म ना हुआ उससे कराहियत है, उससे भी बातिल नहीं है। जी हाँ, बिदअत या फिदक है, बिदअत, हाँ बिदअत, बिदअत का शरीयत में बिदअत उससे कहते हैं जो काम रसूलुल्लाह ने अंजाम न दिया हो और खुद रसूलुल्लाह और आइम्मा अलैहिमुस्सलाम की तरफ से उसकी इजाजत भी ना हो, उसे कहा जाता है बिदअत। कोई भी ऐसा काम जो शरीयत के तौर पर, दीन के तौर पर, वरना आम तौर से तो हम लोग तो रोज ही ऐसे काम करते हैं जो रसूलुल्लाह के दौर में नहीं थे, और दीन समझकर और दीन के तौर के ऊपर कोई ऐसा काम न करे कि जो दौरे रसूलुल्लाह में न हुआ हो और खुद या रसूलुल्लाह या इमाम अलैहिस्सलाम ने उसकी इजाजत
نہ دی ہو وہ کام کرنا دین کے طور پر مثلا رمضان المبارک میں اہل سنت کے یہاں تراویح ہوتی ہے بھائی تراویح میں کیا ہوتا ہے قرآن ہی تو پڑھا جاتا ہے کون سی غلط بات ہے قرآن پڑھو کوئی غلط بات نہیں لیکن تم مخصوص انداز سے مخصوص رکوع کے ساتھ اور دین کا حصہ سمجھ کے اگر پڑھو تو یہ بدعت ہے ہاں قرآن پڑھو تم خوب قرآن پڑھو رمضان میں قرآن نہیں پڑھا جائے گا تو کب پڑھا جائے گا لیکن اس کو مخصوص انداز سے پڑھو کہ ایسے کھڑے ہونا ہے ایسے رکوع میں رکوع کرنا ہے اور ایسے ایسے اٹھنا ہے اور اتنے میں پورا کرنا ہے اور یہ رمضان میں اس کو تم سمجھو کہ یہ دین ہے یہ یا یہ ہمارے دین کا حصہ ہے دین کا جز ہے تو یہی چیز بدعت ہے ورنہ عام طور سے اگر یہی قرآن رجان پڑھا جائے کوئی حرج نہیں کہ بھائی ہم ٹھیک ہے رمضان المبارک ہے رجائے مطلوبیت کی نیت سے ہم ادا کر رہے ہیں کہ اللہ اس عمل کو قبول فرمائے اللہ قبول کرے گا مثلا یہی ابھی نماز وحشت کے لیے جو نیا مسئلہ آیا اب اگر آپ اس نماز وحشت کو خود سنت پیغمبر کے طور پر واقعی بالکل سنت پیغمبر کے طور پر پڑھو تو بدعت ہو جائے گی اب اس میں حکم یہ ہے کہ یہ جو نماز وحشت ہے یہ جس اگر کسی ایک نے پڑھ دی ہے کسی ایک نے تو پھر باقی دوسروں کے لیے نماز وحشت کا حکم نہیں ہے ساقط ہے ان کے لیے اب دوسرے پڑھنا چاہیں تو کیا کریں اب اگر دوسرے بھی نماز وحشت کو اسی نیت سے پڑھے گی نہیں صاحب ہم تو یہ نماز وحشت جو ہے وہ مردہ انتقال ہوا لہذا ویسے ہی پڑھیں گے ہم تو اس کو خود ایک دین کا جز یا حصہ سمجھ کر کہ ہاں یہ حکم ہے سب کے لیے یہ بدعت ہو جائے گی اسی کو آپ رجعاً ادا کیجئے کہ نہیں رجعاً ہم ادا کر رہے ہیں اس رجائے مطلوبیت کی نیت سے کہ ہم نماز وحشت پڑھ رہے ہیں تاکہ اس نماز کے ذریعے سے اللہ اس کے عذاب میں کچھ کمی کر دے اس کے ثواب میں کچھ اضافہ کر دے اس نیت سے ادا کر رہے ہیں اور کوئی حرج نہیں ہے کوئی بسم اللہ آپ اسی کو ادا کیجئے تو کچھ اپنی طرف سے کوئی بھی عمل ہو چاہے کوئی نماز ہو دعا ہو یا کوئی عام کام ہو اس کو دین بنا کے پیش کرنا اور دین کے حصے کے طور کے اوپر وہ بدعت ہو جاتی ہے وقت پورا ہو چکا ہے آپ حضرات چائے نوش فرما لیں تاکہ اس کے بعد پھر نماز کا ٹائم بھی ہوگا بر محمد وآل محمد صلوات